बैरुंटी पेट्रोल पंप पे गाड़ी है, सिर्फ 1-1.5 किलोमीटर और चला जाता तो पेट्रोल पंप तक पहुंच जाता, लेकिन पहुंच नहीं पाया, यही गिर गया। और 35,000 लीटर डीजल वैसे ही गया। कोई ट्रक वाला, छोटा गाड़ी वाला पानी की बोतल में, ट्यूब में और बाल्टी में, बर्तन में भी भर भर के लेके जा रहा था डीजल। जितने भी गाड़ी आए रात में सारे टंकी फुल कर दिया। तो इस बेचारे का तो नुकसान हो ही गया, उसके साथ बहुत कुछ भी फायदा भी हो गया।